तो गाइज अगर आप YouTube पे वीडियो देखते हो, सॉन्ग सुनते हो या फिर गेमिंग करते हो तो घर में तो बहुत आराम से आप कर लेते होगे ये सब चीज अपने फोन में। लेकिन हमें सबसे ज्यादा दिक्कत होती है बाहर में, क्योंकि बाहर में आप फोन के साउंड से सॉन्ग नहीं सुन पाओगे, ना गेमिंग खेल पाओगे, ना ही कोई इंपॉर्टेंट वीडियोस देख पाओगे। तो उसके लिए कंपनी ने निकाला है ईयरबड्स, ईयरफोन जिसको कहते हैं वायरलेस ईयरफोन, जो कि काफी ज्यादा हद तक अच्छा रहता है वायर्ड ईयरफोन से, क्योंकि वो वायर कहीं फंसता वसता नहीं है। तो बहुत ज्यादा तो कमेंट आ रहे थे भैया कि कोई गेमिंग को लेकर के ईयरबड बताओ, ईयरफोन बताओ। तो आज गाइज मैं लेकर के आ चुका हूं आपके पास निर्वाणा आईओएन एएनसी का TWS वायरलेस ईयरफोन। लास्ट में इसके बारे में, इसका प्राइस वगैरह मैं सब कुछ बताऊंगा, बस आप वीडियो में एंड तक बने रहो और सारा कुछ एकदम ध्यान लगा करके गाइस सुनना, क्योंकि ये आज तक का सबसे बेस्ट ईयरफोन मेरे हिसाब से है। गाइस अगर आप यहाँ तक पहुंचे तो वीडियो को फटाफट से यार लाइक करो, सब्सक्राइब करो। लेट्स बिगिन। तो गाइज यहाँ पे हमारे पास निर्वाणा बोट का वायरलेस ईयरफोन, जिसको ईयरबड्स पे बहुत लोग कहते हैं, ये आपको पूरा दिन ओनली 1 चार्ज करके चल जाएगा। पूरा दिन इन द सेंस गाइज 24 आवर्स, और 24 आवर गाइज एक दिन नहीं 5 दिन चलेगा। यानी गाइज आपको इसका बैटरी बैकअप मिलेगा 120 घंटे। मतलब आप 1 टाइम चार्ज करके आराम से इसको 5 दिन नॉन स्टॉप यूज कर सकते हो, और 5 ही नहीं उससे ज्यादा भी कर सकते हो, क्योंकि मैं इसको पर्सनली यूज कर रहा हूँ। मैं गाइज एक बार चार्ज करके इसको पूरा वीक चलाता हूँ, 8 दिन 10 दिन तक आराम से ये ईयरफोन्स चल जाता है। तो बिना किसी तरीके करते हैं इसको अनबॉक्स। तो सबसे पहले आप इसका डिजाइन अगर बात करो तो देख लो, डिजाइन तो काफी प्रीमियम है गाइज इस बॉक्स का ही। तो अंदर में माल कितना बढ़िया होगा, और यहाँ पे आप देख सकते हो मैसिव 120 आवर्स का प्ले टाइम दिख रहा है हमें। बाकी हर जगह यहाँ पे निर्वाणा बोट लिखा है और मेड इन इंडिया है गाइज। तो फटाफट से करते हैं इसको अनबॉक्स। तो गाइज इसको यार ऐसे अनबॉक्स करने में यहाँ पे बोट सबसे पहले गाइज, मतलब एक्चुअल में ये काफी प्रीमियम सा लग रहा है, और अंदर भी ये काफी ज्यादा अच्छा मैट फिनिश लुक दिया गया है बॉक्स को ही। और गाइज ये यहाँ से होता है ओपन, और ओपन होने के बाद वाओ यार, ये आप एक बार चेक कर सकते हो। अंदर है भाई, लग रहा है डायमंड है अंदर, आप देख सकते हो बोट है। और भाई ये पूरा मतलब फुल्ली अच्छे तरीके से पैक करा गया है। तो इसको अच्छे से करते हैं अनबॉक्स। तो गाइस सबसे पहले हम यहाँ पे ये हटाते हैं, और भाई साहब ये देख लो अंदर की जो चीज है ना वो काफी ज्यादा तगड़ी है। तो इसको सबसे पहले निकाल के करते हैं साइड में। तो सबसे पहले गाइज यहाँ पे हमें कुछ अलग से ईयर फिटिंग्स मिलती है, जो कि आपका कहीं अगर ईयर फिटिंग हो जाता है बड्स का तो ये यूज कर सकते हो आप। और गाइज उसके बाद इसमें अलग से मिलता है हमें यहाँ पे मैनुअल, और यहाँ पे वारंटी कार्ड, जो कि आपको 1 ईयर तक का बोट की तरफ से वारंटी मिलेगा। बाकी गाइज आपको अलग से मिलते हैं यहाँ पे कुछ स्टिकर्स, जो कि काफी बेहतरीन से है, जो कि आप इसको अपने ईयरबड के केस पे लगा सकते हो। यहाँ पे हमें गाइज एक टाइप सी का केबल भी मिल जाता है, जो कि इसमें टाइप सी का केबल लगता है। तो गाइज अब इसको करते हैं अनरैप, और भाई अनरैप की जो फीलिंग है ये काफी ज्यादा नॉर्मल है, लेकिन काफी प्रीमियम हमें फील कराता है ये अनरैप। और भाई ये देखो, यह है हमारा निर्वाणा बोट का आईओएन एएनसी मतलब मैं बता दूं एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन। अब चलते हैं इसके फीचर्स की तरफ। ये गेमिंग में और प्लस अगर आप सॉन्ग वगैरह सुनते हो तो किस तरीके का ये परफॉर्मेंस देता है। तो गाइज बेसिकली आप देख सकते हो, तो ये एक्चुअल में काफी बाहर से प्रीमियम फील देता है। और इसका बॉक्स का बड के साथ अप्रोक्स 55 ग्राम या 50 ग्राम तक वजन है। और अगर आप नॉर्मल ईयरबड्स की तरफ जाते हो जो सस्ते भी रहते हैं या महंगे भी रहते हो, उसका भी इतना ही रहता है, लेकिन उसके बैकअप टाइम काफी ज्यादा कम रहते हैं। लेकिन इसका आपको 120 आवर्स का बैकअप मिल जाता है। और इसके नीचे आपको देखो एक यहाँ पे बूट बटन मिल जाता है, और नीचे ही आपको चार्जिंग का एक पोर्ट मिल जाता है। बाकी अगर आप इसको ऑन करते हो तो यहाँ पे ग्रीन लाइट जलती है, और अगर ये डिस्चार्ज रहा तो गाइज यहाँ पे रेड लाइट जलेगा, और अगर मीडियम चार्ज रहा तो यहाँ पे आपको ब्लू लाइट शो करेगा। बाकी देख लो अंदर से भी ये काफी ज्यादा प्रीमियम दिखता है। ये टच सेंसर से काम करता है, इसमें सेंसर लगे हुए हैं जो कि टच है, और अगर आप इसको टच करके
अगर आप इसको 2 सेकंड होल्ड करके टच करके रखते हो तो ये अपना मोड चेंज कर लेता है, जिसमें इसमें 2 तरीके के मोड है, बीस्ट मोड और एक है सिग्नेचर साउंड गाइज। तो बीस्ट मोड में बेसिकली क्या होता है कि अगर आप सॉन्ग वगैरह सुन रहे हो तो आपको उतना बेस वगैरह नहीं जचेगा, क्योंकि बेस वगैरह उसमें नहीं है, और जिसको बेस सुनने की आदत नहीं है वो बीस्ट मोड में सुन सकता है। और गाइज एक है इसमें सिग्नेचर साउंड, जो कि गाइस सिग्नेचर साउंड में इतना खतरनाक बेस देता है, मैं आपको बता नहीं सकता। लिटरली आपको आजू बाजू की आवाज नहीं आने वाली है अगर इसको आप अच्छे तरीके से साउंड बढ़ा करके सुनते हो तो। और अगर इसकी बात करें गाइस ईयर फिटिंग्स की, तो गाइस ईयर फिटिंग्स इसकी काफी ज्यादा बेहतर है। मतलब किस तरीके से भी कर लो आप, अगर इसको पहन करके जॉगिंग वगैरह करते हो, वॉक करते हो, जिम करते हो, तो ये ईयर फिटिंग इसकी काफ़ी ज़्यादा बेहतर है गाइज। मैं आपको ये बता दूं, जो देख लो मैं कितना भी सिर अपना हिला लूँ ये गाइज नहीं गिरता है। और पर्सनली मैं बहुत टाइम से यूज़ कर रहा हूँ तो इसके अच्छे अच्छे फीचर्स भी मुझे पता चले हैं। और गाइज अगर इसकी क्वालिटी की बात करें, साउंड क्वालिटी की, तो साउंड क्वालिटी इसकी काफ़ी ज़्यादा गाइज ज़बरदस्त हो जाती है। तो गाइज अगर आप इसके राइट वाले ईयरबड को 3 बार टैप करते हो स्पीड में तो देखो गाइज ये साउंड ऑटोमेटिकली बढ़ा देता है। गाइज अगर आप इसके लेफ्ट वाले ईयरबड को 3 बार टैप करते हो तो गाइज ये साउंड ऑटोमेटिकली कम कर देता है। और गाइज ये जो ट्रिपल टैप में ये साउंड बढ़ाता है ये 25% बढ़ाता है, और ट्रिपल टैप में ये जो साउंड घटाता है वो 25% घटाता है। तो लेफ्ट से गाइज आप इसका साउंड घटा सकते हो और राइट से ट्रिपल टैप में आप इसका साउंड बढ़ा सकते हो। वेदर इसमें एक बहुत ज्यादा हटके एक मोड हो जाता है जो कि हो जाता है बैलेंस मोड, जिसका बीस्ट मोड से काफी ज्यादा एक हद तक कनेक्शन रहता है। लेकिन गाइज यहाँ पे जो सबसे बेहतर बात आती है वो आती है गेमिंग को लेकर के। और मैं बता दूं, अगर आप फ्री फायर या पबजी जैसे गेम खेलते हो तो उसमें साउंड की सबसे ज्यादा महत्व होता है, इन द सेंस कि अगर कोई भी एनिमी आ रहा है तो आपको उसके फुटमार्क्स या फिर साउंड आने चाहिए। लेकिन जनरली क्या होता है कि हम अगर कोई भी वायरलेस ईयरफोन यूज करते हैं तो उसमें साउंड हमें लेट आता है। लेकिन निर्वाणा के साथ गाइज ऐसा नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। अगर गाइज कोई भी बंदा आ रहा है, कोई भी एनिमी आ रहा है आप पे रश करने, तो आपको साउंड जो है डिट्टो फुल्ली सेकंड टू सेकंड सुनाई देगा। मतलब आप जिस समय आप पे रश होने वाला रहेगा, जिस समय आप पे एनिमी आने वाला रहेगा, साउंड एकदम उसके साथ साथ आएगा। ऐसा नहीं है कि 1 सेकंड या मिली सेकंड लेट होता है। मैं अभी तक यूज कर रहा हूँ, मुझे मिली सेकंड भी इसमें लेट देखने को गाइज नहीं मिला है साउंड। वेदर अगर आप सॉन्ग भी यूज करते हो तो सॉन्ग सुनते हो तो कभी कभी क्या होता है कि साउंड जो है वो लेट आता है, वीडियो आगे चलती है, या वीडियो लेट आती है, साउंड आगे चलती है। तो इस केस में भी इसमें ऐसा नहीं है, बता दूं। और ये ईयर फिटिंग के साथ इतनी अच्छी है जिसमें गाइज अगर आप जिम वगैरह कर रहे हो तो ये गाइज IPX4 रेटिंग के साथ आती है, जिसमें गाइज ये स्वेट प्रूफ है। और अगर आपको बारिश की कुछ बूंदे वगैरह भी पड़ती है, इसमें पानी की बूंदे वगैरह पड़ती है, तो ये वाटर रेजिस्टेंस है गाइज, आराम से ये झेल लेगा। और गाइज ये सीमलेस ईयर डिटेक्शन की तरफ से आता है, जिसमें अगर आप सॉन्ग वगैरह सुन रहे हो तो अगर कोई भी एक ईयरबड निकाल देते हो तो सॉन्ग ऑटोमेटिकली गाइज पॉज हो जाएगा। उसके बाद जैसे ही आप इसको वापस से प्लग इन करोगे तो सॉन्ग वापस से कंटिन्यू हो जाएगा। तो ये सब चीजें मुझे इसमें काफी ज्यादा अच्छी लगी। और सेंसर की चीजें, बाकी कॉलिंग में आप 1 टैप में कॉल रिसीव कर सकते हो और डबल टैप में कॉल को कट कर सकते हो गाइस। लास्ट टू लास्ट इसके प्राइस की अगर बात करें तो प्राइस आपको ये अराउंड क्या फुल्ली बता देता हूँ, आपको 1500 के अंदर पड़ेगा। और 1500 के अंदर रेंज में ये अभी तक का सबसे बेस्ट गेमिंग TWS ईयरफोन होने वाला है। और भाई साहब मैं बता दूं ये काफी आगे तक जाने वाला है। और गाइज लास्ट बात करें तो मेरे ओपिनियन की, तो मेरे ओपिनियन में गाइज मैं आपको बताना चाहूंगा कि आप निर्वाणा बोट आराम से ले लो। ये गेमिंग के लिए काफी ज्यादा जबरदस्त हो जाता है। और सॉन्ग सुन रहे हो, जिम कर रहे हो, जॉगिंग कर रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, ये बेस्ट ईयरबड है अभी तक का इस प्राइस रेंज में, जो कि है 1500। तो गाइज आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करो। सो गाइज बाय बाय।